बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मौसम बदल रहा है, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम और सीने की जकड़न जैसी बीमारियां बच्चों में आम हो रही हैं। इन सब चीज़ों से बचने के लिए बहुत ही आसान टोटका हाजिर है, जिनसे आपके बच्चे ऐसी बीमारियों से निजात पा सकते हैं। इस रेमेडी के लिए चाहिए आपको सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले आपने लेना है शहद। शहद आपके पास खालिस होना चाहिए। अगर खालिस शहद नहीं है तो मार्केट से किसी भी अच्छे ब्रांड का ले लें। और शहद को चेक करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप जब इसे पानी में डालते हैं तो ये नीचे आके बैठ जाता है, इसको खुद से डिज़ोल्व करना पड़ता है। लेकिन जो दूसरा शहद होता है, जो मिलावट वाला होता है, उसको शहद डिज़ोल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो खुद ही तैरना शुरू कर देता है। तो जनाब रेमेडी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले आपने लेने हैं 2 चम्मच दालचीनी पाउडर के। दालचीनी पाउडर मैंने मार्केट से लिया था और आप लोग खुद भी ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन मुझे मार्केट से इजीली मिल गया था तो मैंने ले लिया। ये 2 स्पून भर के हम लोगों ने लिए हैं दालचीनी पाउडर के। और अब हम लेंगे, इसी स्पून से मेजर करेंगे, शहद के लेंगे भर के 2 चम्मच। ये नुस्खा मुझे मेरे कुरान पाक के जो उस्ताद थे, मेरे उस्ताद मोहतरम, उन्होंने बताया था और काफ़ी यूज़फुल है। खुद भी यूज़ करें और बच्चों को भी क्या कहते हैं लाजमी दें। ये बड़ों को भी दे सकते हैं। बच्चों को सिर्फ चटाने की हद तक देना है और बड़ों को 1/4 स्पून आप दे सकते हैं। अब इसको आप बहुत अच्छे से हल करें और ये देखें, थोड़ा सा मुश्किल लगता है लेकिन कोशिश करें कि बहुत अच्छे से हो। मतलब कि कुछ भी सेपरेट ना हो इसमें। जैसे पाउडर आप देख रहे हैं फर्स्टली सेपरेट है, लेकिन कोशिश करें कि इस तरह से सेपरेट ना रहे। और बहुत अच्छे से इसको आप अपना क्या कहते हैं करें। मैंने फास्ट फॉरवर्ड इसलिए नहीं किया कि ताकि आप ये ना समझें कि शायद मैंने चेंज कर दिया हो, इसलिए कोशिश की है कि आप लोगों को पूरा प्रोसीजर ही दिखाऊं। बिल्कुल एक क्रीमी टेक्सचर बन जाता है, ऐसे जैसे कोई चॉकलेट आपके सामने पड़ी हो। तो जनाब ये देख लें, मैंने बहुत अच्छे से इसको बिल्कुल कर दिया है, एक पेस्ट सा बन गया है। आप ख़ुद भी लें, अपने बच्चों को भी दें। सर्दी में इससे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सीने की जकड़न से बचें, डॉक्टर्स के पास जाने से बचें। अपने बच्चों को भी महफूज रखें और ख़ुद भी महफूज रहें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। जज़ाकल्लाह खैर। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो लाज़मी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।